करते हैं। ये माइक्रोवन का पीसीबी है, इसको कैसे रिपेयरिंग करते हैं देखिए। वो पहले चला के दिखाते हैं। देखिए ऑन हो चुका है हमारा सेट। अभी फिर से दिखाते हैं, ऑन हो चुका है। और बल्ब से मैंने सीरीज में भी कनेक्शन किया और ये डबल कपल वाला सेट है। आप पहले देखते हैं वो पलट करके कैसे रिपेयरिंग करते हैं, ठीक है। हमारा 524 वाला मॉड्यूल देख सकते हैं आप इसे दोस्तों। ये है इसका बॉक्स। देखिए हमारा जो ये इसका चाइल्ड लीड होता है, ये चाइल्ड लीड में एक वायर जो रेड होता है, रेड जाएगा आपका 5 नंबर में PWMIC है। और ये ब्लैक वायर जो जाता है हमारा 1 नंबर पे, ठीक है दोस्तों। अभी कपलर का कनेक्शन देखिए, कपलर में जोड़ना है 2 लीड, ब्लू और येलो, 1 और 2 नंबर पे। तो कपलर के 1-2 नंबर में आप जोड़ दीजिएगा, बस सेट हो जाएगा। बाय बाय दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलेंगे।